Good morning everyone, once again, and in today's class we'll proceed further. What we have done in the last class was something like what are the different solutions or tools that can be used for overcoming the problem of adverse selection, or you can say the asymmetric information. Now, and we have seen how these solutions or tools re-establishes the facts that we have discussed in our the last to last class, or the class preceding to this one, you know, to the last class. So today we will try to distinguish between the equity market and the debt market, and what kind of problems are being persistent in the equity market and the debt market, and how those problems can be overlooked, or you can say how those problems can be minimized or avoided in case of equity as well as the debt market. So let us see, let us try and understand what is this means. So today's topic of the day is let me write it clearly. The topic of the day is how moral hazard affects the choice between debt and equity contracts. Well, this is the agenda for the day. Today we are supposed to start discussing this, and we'll try to understand how the moral hazard problem is affecting the choice between the debt and equity markets. So first of all, let me clarify what does debt and equity market means. I think yesterday we have discussed this thing also, but let me again give you some insights so that the students will be clear, all of you will be clear what actually this means here. So suppose there is an individual A. He has to invest in some company XYZ Limited, and this XYZ Limited offers him two options. You know, one is offering, sir? On the one hand, it is offering the bonds. Yes, who is speaking? Excuse me, sir. Yes, who is speaking? Screen show nahi ho rahi. Oh, screen show nahi ho rahi. Oh, hold on. Now is it visible? Yes. Hello? Sir, now the screen is visible. Okay, so the topic of the day is once again, let me say all things once again, that it's today's topic is how moral hazard affects the choice between debt and equity concept. We'll also discuss what does moral hazard means first, but first of all let me clarify the difference between them and how the moral hazard is there in this market, you know, is there in these two type of contracts. So on the one side we have the bonds, and on the other side the company also issues equity. Equity means shares, you can say, you know. Equity means shares. So there is an individual A who has the option either to invest in equity, either to go for the equity, or it may go for the bonds.
Well, when the individual A goes for equity in the XYZ Limited, in the XYZ Limited, if the individual A goes for equity, then there is a equity contract, means he is buying and XYZ is selling. This is what it means. Whenever there is a transaction that takes place, there is a contract, you know, in that transaction. Sometimes it is written, sometimes it is oral, practically in our life. Suppose if you buy a ticket, bus ticket, to you know, cover up some distance for commuting to your office or your colleges or somewhere, some other place you want to visit. Now in that case, that is an unwritten contract, that if you have bought a ticket for let's say rupees 10, then that bus is bound to get you, you know, commuted, or you can say get you traveled to that distance, you know, and you are bound to pay the price for that ticket. So it's an unwritten contract, you know. So contract may be in writing, or that may be written, or that may be unwritten, you know. Both the ways there is a contract, you know. So sometimes few transactions have written contracts and few transactions have unwritten contracts. So whenever you buy the equity shares of a particular company, there is a contract between the seller and the buyer. That means you can say this is the investor A. When he invests funds in the equity market, then he is considered as investor, and this XYZ company is the borrower. Now in that case, when A buys the equity shares, he will become the ownership. He has the ownership right, you know. That is what the share means, that he has some share in the assets of this XYZ Limited. All right. So there is a written contract between them. The another thing is, suppose if instead of going for equities, he goes for, you know, bonds, you know, in that case, there is another contract. Suppose he doesn't want to go for equity and he wants to go for the bonds. Now, if he goes for the bonds of XYZ Limited, then this individual is supposed to have a contract. This is another sort of contract, because this is another transaction. So whenever he goes for a bonds, that is known as the debt contract. Why debt? Because A acting as a lender in this case, not as an investor. A is acting as a lender. A is lending funds to the XYZ Limited, and XYZ Limited gives it in writing a bond that individual A has lent the funds, and the XYZ Limited is bound to pay this much interest annually, whatever the interest may be annually to this. Now this is known as the debt contract, and this kind of contract is known as the equity contract. Now I hope this is clear, that whenever an individual buys equity shares of any of the firm, then that contract is known as the equity contract. On the other side, whenever an individual goes for the debt, then he is indulging into the debt contract, you know. And there may be a possibility that the same individual may go for both the things. He has some funds that he wants to, you know, go for the equity contracts, and some funds he may lend it, some funds he may invest. Both the ways he can also move, both the ways. In that case, he has the both the contracts. So, jis bhi tarah ke asset ke liye wo jayega, us tarah ka wo contract kehlayega, usko hum contract bol denge. Kya itni baat samajh mein aayi aap logon ko? Hello, students. Yes, sir. Students, please respond. Everyone, yes, everyone, let me hear the voice. Yes, sir. Yes, all right. Yes. So I hope this much is clear to you. Now comes the moral hazard. You know, what does moral hazard mean? Look at the things, you know. What does moral hazard mean? You know, there is an asymmetric information that we have discussed yesterday and the classes before that also. Asymmetric information.
Now, because of this asymmetric information, what happens is there is a problem of adverse selection, you know. Because of this asymmetric information, there is a problem of adverse selection, and you can say there are two types of problems that may persist because of the asymmetry of information. The one is that we have discussed yesterday, adverse selection, and the another type of problem is the moral hazard. One is the adverse selection, another type is the moral hazard. Students are joining, still joining. Moral hazard. Now, what's the difference between the adverse selection and the moral hazard? In both the cases, what happens is there is a inequality of information among the parties involved into a particular transaction, or you can say the contract. कि जो भी पार्टीज इन्वॉल्व हैं किसी भी पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन या कॉन्ट्रैक्ट में उनमें अनइक्वल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन दे आर हैविंग एक्चुअली दिस इज द प्रॉब्लम नाउ एडवर्स सिलेक्शन इज द प्रॉब्लम दैट परसिस्ट बिफोर अंडरटेकिंग इनटू द कॉन्ट्रैक्ट द रीजन बीइंग द पूल ऑफ यू नो लेमन्स हैव ऑलरेडी बीन क्रिएटेड एंड Whenever an individual goes for the contract or a transaction, he is bound, or you can say consequently he will do the same thing, that he will have the choice of among the lemons. He has to make the choice among the lemons. He does not have a choice of a peaches. That means he does not have a choice better quality products. क्यों? क्योंकि जो adverse selection problem जो है वो तो एक तरीके की प्रॉब्लम है जो ट्रांजैक्शन से पहले एग्जिस्ट परसिस्ट कर चुकी होती है और वो ट्रांजैक्शन से पहले परसिस्ट हो चुकी है इसलिए अब आपको क्या करना है अब आपके पास कोई और चॉइस नहीं है आप अगर उस तरह का सामान लेने जाएंगे तो उसी क्वालिटी का सामान मिलेगा जिस तरह का अवेलेबल है तो ये एक तरीके से क्या है कि प्री ट्रांजैक्शन होती है यानी कि ट्रांजैक्शन होने से पहले ये प्रॉब्लम आ चुकी होती है एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन के कारण और ट्रांजेक्शन होने के बाद उसे भुगता जाता है ट्रांजेक्शन होने के बाद वो रिजल्टेंट होती है हाँ भाई वी हैव मेड द एडवर्स सिलेक्शन इज दैट ओके हेलो वेयर एल मॉरल हजार्ड मींस एज इट्स नेम इज सजेस्टिंग इटसेल्फ दैट दिस इज समथिंग रिलेट्स टू द मोरालिटी ऑफ एन इंडिविजुअल और द पार्टी इन्वॉल्व यू नो द मॉरल हजार्ड इज समथिंग रिलेटेड टू द मोरालिटी नाउ व्हाट डज मोरालिटी मींस दैट यू आर सपोज टू बी ऑनेस्ट Honesty is considered to be the morality. You know, honest behavior, honest, you know, what do you call it? Admissions, or you can say your, उसको क्या बोलते हैं? शब्द मेरे दिमाग से उतर गया यार उसके लिए. Confessions करना, admit करना चीजों को honestly. That is what the morality means. Or disclosing the facts, not hiding the facts. Disclosing the fact is a moral behavior, you know. Whenever there is a requirement and you are supposed to act in a particular way and you have been acting in that particular way, that is what the morality means. That is what being expected out of the morality. So, moral hazard means when the people hide something and when the people or individuals involved in the transactions behaves differently than they are expected to behave. Are you getting my point? Hello? Yes, sir. So, this is before, ये अब इसमें main difference क्या है? This is before, मैं इसका example भी दूंगा, उससे आपको ज्यादा और clear हो जाएगा. Before transaction, adverse selection was before transaction, and moral hazard is after transaction, you know. After any transaction, let me quote some example, you know. Suppose हम गाड़ी का insurance कराते हैं. Yes, everyone, please speak out. Yes, sir. अपने हम bike लेते हैं या हम scooter खरीदते हैं या हम गाड़ी automobile कोई भी automobile अगर हम खरीदते हैं तो car होती है तो car का insurance होता है scooter तो scooter का insurance sorry bike होती है तो bike का insurance जो भी कुछ हम purchase करते हैं automobile में yes or no
उसका इंश्योरेंस होता है। अब वो इंश्योरेंस एक तरीके की हमें सेफ्टी वॉल होता है, हमारे लिए एक तरीके का सेफ्टी नेट होता है। सेफ्टी नेट क्या है कि वो हमारे लॉस को मिटिगेट करने का तरीका है। लॉस को मिटिगेट करने का तरीके का मतलब क्या है कि अगर इन केस हमें कोई नुकसान होता है आइदर फ्रॉम द थेफ्ट और फ्रॉम एक्सीडेंट और सम अदर मीन्स, द इंश्योरेंस कंपनी विल कंपनसेट अस फॉर दैट लॉस, इजंट इट? मॉनेटरी कंपनसेशन, नॉट द फिजिकल कंपनसेशन, आई एम सेइंग द मॉनेटरी कंपनसेशन। The loss of monetary compensation is being mitigated by these contracts or by these insurances, isn't it? Hello? Yes, sir. So what happens is that when you had the insurance, and suppose an individual becomes carefree in that case, carefree means ab wo laparwah ho gaya. Agar insurance nahi tha to wo bahut zyada dekh rekh se apni gaadi ko rakhta, संभाल कर चलाता, पर अब इंश्योरेंस है तो वो सोच रहा है कोई नहीं, मेरे को तो पैसे इंश्योरेंस कंपनी से मिल ही जाएंगे। अब ऐसा कई बार आपने देखा होगा, फिल्मों में भी दिखाते हैं कि कई जो मॉरल हजार्ड के एग्जांपल्स में दे रहा हूँ कि कई जो बिजनेसमैन होते हैं फिल्मों में दिखाते हैं कि उनकी फैक्ट्रियाँ होती हैं, उनका गोडाउन होता है, उन्होंने अपने गोडाउन में अपने सामान का इंश्योरेंस करा रखा होता है और वो खुद ही उसमें आग लगा देते हैं, यस नो? हेलो, उसको फायर अप कर देते हैं, फ्लेयर अप कर देते हैं, तो जैसे ही वो फ्लेयर अप होता है तो वो जल जाता है और फिर वो रोते पीटते और इंश्योरेंस कंपनी से पैसा कमा लेते हैं। तो इस तरह का जो बिहेवियर होता है कि यू हैव बीन एक्टिंग इन अ वे यू आर नॉट सपोज और यू आर नॉट एक्सपेक्टेड टू बिहेव इज द प्रॉब्लम ऑफ मॉरल हजार्ड, यू नो। हेलो, इज द प्रॉब्लम ऑफ मॉरल हजार्ड। तो एक तरीके से इस तरह का बिहेवियर है। अब मान लीजिए जैसे अगर कोई इंसान बीमार है तो वो अपना मेडिकल इंश्योरेंस कराता है। अब जो वो मेडिकल इंश्योरेंस करा लेता है तो मेडिकल इंश्योरेंस जब तक नहीं होता तब तक तो हर बीमारी से वो बच के चलेगा, ये चलेगा। बट जैसे ही मेडिकल इंश्योरेंस हो जाएगा तो वो कुछ ज़्यादा केयर फ्री हो जाएगा कि वो सोचेगा चल कोई नहीं, मेडिकल का खर्चा आएगा तो उसे निपट लेंगे, उसको इतनी टेंशन नहीं होती है। टेंशन ना होना एक अलग बात होती है और केयरलेसनेस के साथ काम करना एक दूसरी बात होती है। तो लॉस मिटिगेटेड है, वो टेंशन फ्री कर रहा है, बट आप उस लॉस को मिनिमाइज करने के एफर्ट नहीं कर रहे हैं, आप उस लॉस को एक तरीके से केयरलेसली देख रहे हैं, तो वो एक तरीके से मॉरल हजार्ड की प्रॉब्लम कहलाती है। इज दैट ओके? हेलो, यस सर। अरे भाई, समझ में आया है? ठीक है, तो ये मॉरल हजार्ड की प्रॉब्लम कहलाती है। अब जो इक्विटी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं उनमें एक अलग तरीके की मॉरल हजार्ड प्रॉब्लम आती है जिसको एक नाम दिया जाता है। यश भारद्वाज, यू आर जॉइनिंग सो लेट। हेलो, यश भारद्वाज, आर यू लिसनिंग? हेलो, ये यश भारद्वाज आपने ज्वाइन किया है? आई डोंट नो, ही माइट हैव लेफ्ट द क्लास। एनीवेज, लेट्स कम टू आवर पॉइंट। तो एक अलग तरह की जो इक्विटी कॉन्ट्रैक्ट्स में आता है, क्योंकि इक्विटी में ऑनरशिप जाती है, तो ऑनरशिप मिलती है, तो इक्विटी कॉन्ट्रैक्ट्स में जो एक तरीके का मॉरल हजार्ड प्रॉब्लम आती है उसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। अरे भाई, समझ में आ रही है आप लोगों को कि ये एक एग्जाम्पल है मॉरल हजार्ड प्रॉब्लम का, जिस एग्जाम्पल को हम एक अलग नाम से जानते हैं, क्या? द प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। ये मॉरल हजार्ड की प्रॉब्लम है, प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। अब ये प्रॉब्लम क्या है कि देखो, जब आप कोई कंपनी है जैसे एक्स वाई जेड लिमिटेड, अब ये जो एक्स वाई जेड लिमिटेड फर्म है, इस एक्स वाई जेड लिमिटेड फर्म के कुछ ओनर्स होंगे और इस एक्स वाई जेड लिमिटेड को रन करने वाले कुछ मैनेजर्स होंगे। प्लीज पार्टिसिपेट, यस और नो?
यस सर है ना, कि एक्स वाई जेड लिमिटेड के ओनर्स होंगे कंपनी के और एक्स वाई जेड लिमिटेड को रन करने वाले मैनेजर्स होंगे। ऐसा जरूरी तो नहीं होता ना कि जो ओनर्स हैं वही मैनेज कर रहे हैं बिजनेस को। आजकल तो ये ट्रेंड ही नहीं है, आजकल तो बिजनेस ऑन की ओनरशिप किसी और के पास होता है और उसका सीईओ या मैनेजर कोई और होता है। प्लीज पार्टिसिपेट। हेलो, यस सर। ठीक है, तो जो ओनर्स हैं बिजनेस के, इन लोगों का पैसा लगा हुआ है, इन लोगों की क्या किया है, इन लोगों ने क्या किया हुआ है, इन्वेस्टर्स हैं। अब ये इन्वेस्टर्स हैं तो दे एक्सपेक्ट अ फेयर रिटर्न, दे एक्सपेक्ट अ फेयर रिटर्न। भाई अब जो ओनर है बिजनेस का, उसने बिजनेस शुरू किया है, मान लीजिए आपने रेस्टोरेंट शुरू किया किसी ने भी, एक्स वाई जेड ने, और आपने कहा कि भाई ये मैनेजर है, क्योंकि मैं तो अपनी ड्यूटी पे जाता हूँ, ये मैनेजर है, शाम को इससे हिसाब कर लूंगा मैं, ऐसे होता है ना। ये रिलायंस रिलायंस फ्रेश के जितने भी वो स्टोर खुले हुए हैं या बिग बाजार के जितने भी स्टोर्स थे पहले या अभी भी होंगे, उन सब स्टोर्स में कोई वो स्टोर का मालिक आके तो नहीं बैठता ना उसके काउंटर पर, वो तो उसको मैनेज नहीं कर रहा वहां पर। प्लीज पार्टिसिपेट। क्या वो मैनेज कर रहा है? हेलो, नो सर। स्टूडेंट्स प्लीज पार्टिसिपेट। यस स्टूडेंट्स, हेलो, नो सर, नहीं कर रहा ना, तो उसको मैनेज, नो सर। बट जो वो मालिक है, चाहे वो घर में बैठा है या कहीं और बैठ के कुछ और काम कर रहा है, वो ये तो एक्सपेक्ट करता है कि जो बिजनेस को या जिस रेस्टोरेंट को या जिस भी एंटिटी को मैंने जिसमें इन्वेस्टमेंट की हुई है उससे मुझे रिटर्न फेयर आनी चाहिए। यस और नो, प्लीज पार्टिसिपेट। हेलो, यस सर। ठीक है, तो यानी कि इसका जो ओनर है इसका ऑब्जेक्टिव क्या हो गया, एक तरीके से फेयर रिटर्न को एक्सपेक्ट करना। ठीक है, अब दूसरी बात है कि जो मैनेजर्स हैं, मैनेजर क्या होता है, मैनेजर का काम क्या है कि भाई इसको रन करना, टू रन द बिजनेस, मैनेजर का ऑब्जेक्टिव ये है। और जो मैनेजर्स हैं उनकी जो परफॉर्मेंस है वो किस पर बेस्ड होती है, सेल्स पर। प्लीज पार्टिसिपेट। हेलो, यस सर। ठीक है ना, जिस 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 फर्म की सेल्स जितनी ज्यादा होंगी, चाहे पर यूनिट प्रॉफिट भले ही कम हो, तो जिस फर्म की सेल्स जितनी ज्यादा होंगी उस फर्म के मैनेजर की परफॉर्मेंस ज्यादा अच्छी मानी जाएगी। जैसे मान लीजिए एक एक दो दो डिपार्टमेंटल स्टोर्स ले लेते हैं, जिस तरह के शॉपिंग मॉल्स आजकल बने हुए हैं उनमें जिस तरह के डिपार्टमेंटल स्टोर्स चलते हैं, मान लो दो एक ही जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर है, एक है एक्स एक है वाई। जो एक्स डिपार्टमेंटल स्टोर है उस पर तो भीड़ बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर क्या है कि चीज़ें थोड़ी सस्ती मिलती हैं पर ज़्यादा लोग आकर ले रहे हैं। दूसरा डिपार्टमेंटल स्टोर है, वहाँ चीज़ें महंगी मिलती है पर बहुत कम विजिट कर रहे हैं। तो जहाँ पर हमें भीड़ नज़र आएगी, जहाँ पर लोगों का ज़्यादा कंसंट्रेशन दिखेगा, हमें ऐसा लगेगा कि वो डिपार्टमेंटल स्टोर ज़्यादा बेहतर चल रहा है। प्लीज़ पार्टिसिपेट। यस सर, ठीक है ना, हमें वो ज्यादा बेहतर लगेगा। और अगर हमें वो ज्यादा बेहतर लग रहा है तो उस केस में क्या होगा, उस स्टोर को मैनेज करने वाला जो होगा, उस स्टोर के मैनेजमेंट की जो पॉलिसी बनाने वाला होगा, जिसने रख रखा होगा, जिसने वो सिस्टम डेवलप किया है, उसमें उसकी तारीफ ज्यादा होगी। यस और नो, कि भाई उसे मैनेज करना अच्छा रहा है, वो ढंग से मैनेज कर रहा है, कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर रहा है, ऐसी पॉलिसीज ऐसी स्कीम्स निकालता है कि कस्टमर उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। प्लीज पार्टिसिपेट। यस और नो, यस सर। तो एक एक तरीके से जो मैनेजर्स हैं उनकी जो परफॉर्मेंस नापी जाती है वो एक तरीके से सेल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मापी जाती है, यानी कि सेल्स कितनी ज्यादा होंगी। और दूसरी बात क्या है कि इनका इनको प्रॉफिट मिलेगा, इन्होंने तो जो इन्वेस्ट किया उस पर रिटर्न मिलेगी। जो मैनेजर्स हैं उनको तो सैलरी मिलती है और सैलरी ऑलमोस्ट फिक्स्ड होती है इनकी, ऑलमोस्ट फिक्स्ड होती है ना सैलरी, थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन होता होगा 2-4-6 महीने में, अदरवाइज सैलरी क्या रहती है, फिक्स रहती है। प्लीज पार्टिसिपेट। यस सर। तो एक तरीके से एक्स वाई जेड लिमिटेड ये एक कॉमन कड़ी है, और इस एक्स वाई जेड लिमिटेड में जो ये ऑनर्स हैं, ये ऑनर्स एक्ट कर रहे हैं एज अ प्रिंसिपल, कि ये प्रिंसिपल हैं, मुखिया ये हैं,
और मैनेजर क्या है? मैनेजर एक्ट कर रहा है एज एन एजेंट, कि मैनेजर एक एजेंट है जो प्रिंसिपल के बिहाफ पर काम कर रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो एक्स वाई जेड लिमिटेड कंपनी का प्रिंसिपल ये है और एक्स वाई जेड लिमिटेड कंपनी के एजेंट ये हैं। एजेंट मतलब उसमें काम करने वाले लोग जो उस ओनरशिप या उन ओनर्स के बिहाफ पर काम कर रहे हैं। तो एजेंट की जो मैनेजर है उसकी तो सैलरी फिक्स है, तो कल को अगर सेल्स ज्यादा होती हैं या सेल्स कम होती हैं उस बात से मैनेजर को इतना फर्क नहीं पड़ेगा। एक शर्ट को सेल करने में या किसी प्रोडक्ट को 2 रुपए सस्ता सेल करने में या 4 रुपए महंगा सेल करने में क्या प्रॉफिट या क्या लॉस हो रहा है, इस चीज का फर्क मैनेजर को तो नहीं पड़ेगा क्योंकि मैनेजर की तो सैलरी फिक्स्ड है। इस चीज का फर्क कौन देखेगा? ओनर देखेगा। प्लीज पार्टिसिपेट। यस सर। या सुनो, तो इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये होगा कि जब आप एज अ प्रिंसिपल काम कर रहे हैं, यानी कि जब आप एज अ ओनर काम कर रहे हैं तो आपकी प्रेफरेंसेस अलग हैं, और जब आप एज अ मैनेजर काम कर रहे हैं तो आपकी प्रेफरेंसेस क्या हैं? अलग हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? हेलो। यस सर। ठीक है। यस सर। तो इसलिए क्या है, इसको बोलते हैं प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम, कि एजेंट्स के ऑब्जेक्टिव्स अलग होते हैं, प्रिंसिपल के ऑब्जेक्टिव अलग होते हैं। अब इसको थोड़ा सा ध्यान से समझते हैं। अब इसको यहां हम फाइनेंशियल मार्केट से जोड़ने की कोशिश करते हैं। इसके मैं और भी एग्जांपल आपको दे सकता हूं, और भी एग्जांपल मैं दे सकता हूं और आगे दूंगा भी, पर फिलहाल इसी एग्जांपल को समझते हैं। अब मान लीजिए मैंने कोई एक्स वाई जेड लिमिटेड कंपनी है, अब एक्स वाई जेड लिमिटेड कंपनी में मैंने इन्वेस्टमेंट कर दिए पैसा, मैंने इसके इक्विटी शेयर्स ले लिए, तो मेरे पास ये ऑनरशिप आएगी या मैनेजरशिप आएगी? प्लीज आंसर दिस क्वेश्चन। ओनरशिप सर। ओनरशिप आएगी, यानी कि मैं एक्ट करूंगा एज ए इन्वेस्टर, मैं फील करूंगा एज ए प्रिंसिपल, ठीक है, और जो उसमें काम करने वाले लोग हैं वो क्या हो जाएंगे? एजेंट हो जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप किसी भी बिजनेस में, किसी भी एंटिटी में ओनरशिप लेते हैं तो आप रिस्क को बियर करने के लिए तैयार हैं, इसका मतलब। प्लीज पार्टिसिपेट। यस सर। ठीक है ना। और जब आप रिस्क लेते हैं तो आपको पता रहता है कि भाई जो मैंने रिस्क लिया है, जिस कंपनी में मैंने पैसा लगाया है, पता नहीं वो कंपनी ढंग से काम कर भी रही है या नहीं कर रही है, जो पैसा मैंने इन्वेस्ट किया है पता नहीं उस पैसे पे रिटर्न मुझे फेयर मिलेगी या नहीं मिलेगी। इसीलिए जब कभी भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कोई बड़ा नाम, कोई बड़ी कंपनी होती है जो वेल एस्टेब्लिश्ड होती है, उस कंपनी के शेयर्स हमेशा, अगर वो आईपीओ निकालती है, इनिशियल पब्लिक ऑफर निकालती है, तो उस कंपनी के शेयर्स हमेशा महंगे बिकते हैं तुलना में किसी ऐसी कंपनी के जो नई हो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हेलो। यस सर। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि जो इंडिविजुअल वेल एस्टेब्लिश्ड कंपनी में पैसा लगाता है वो ये जानता है कि उस कंपनी को मैनेज करने वाले लोग जो हैं वो अनुभवी हैं, वो अपने बाकी कामों को भी वेल तरीके से कर रहे हैं, तो इसलिए उस तरह के लोगों के लिए पार्टनरशिप में जाने के लिए लोग या उनकी ओनरशिप में साझेदारी करने के लिए पैसा देने को तैयार हो जाते हैं। अब मान लीजिए रिलायंस की कोई कंपनी आती है, रिलायंस की कंपनी कोई आती है, उसमें मैंने इन्वेस्टमेंट करना है, मैं चाहता हूँ मैं भी कंपनी में हिस्सेदारी कर लूँ, मैं रिलायंस के शेयर खरीदूंगा, तो रिलायंस कंपनी में मेरी ओनरशिप तो हो जाएगी, पर वो ओनरशिप का मेरा जो फ्रैक्शन होगा वो इतना छोटा होगा कि मैं उसकी मैनेजमेंट को पूरी तरह से अफेक्ट नहीं कर सकता। प्लीज पार्टिसिपेट। यस और नो? यस सर। ठीक है ना। बट मुझे ये ट्रस्ट रहता है कि मैं चाहे रोज जाकर देखूं या ना देखूं कि वो कंपनी कैसा काम कर रही है, पर मुझे ये ट्रस्ट है क्योंकि वो बड़े नाम है, वो पहले से बिजनेसेस मैनेज कर रहे हैं, तो इस बिजनेस को भी वो अच्छी तरह से मैनेज करेंगे, ऐसा एक इंडिविजुअल का परसेप्शन होता है, इसीलिए वो उस कंपनी में इन्वेस्ट करने जाता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हेलो। यस सर। ठीक है। बट ऐसे ही सपोज करो आपका कोई यार दोस्त है, वो आपको कहता है कि यार ऐसा करते हैं, एक बिजनेस शुरू करते हैं, तो आप कहते हो चल ठीक है भाई। वो कहता है ऐसा करते हैं कि देख बिजनेस में लगेंगे 2 लाख रुपए, तू एक काम कर बिजनेस संभाल मैं लूंगा, तू बैठ जा, तू बस पैसे दे दे मेरे को, और आप उस पे विश्वास करके पैसा दे देते हो, तो आप 2 लाख रुपए उसे दे रहे हो,
और वो कह रहा है मैनेज मैं करूंगा, और 50-50 की पार्टनरशिप अगर वो कर रहा है या जिस भी तरह का जो भी आपका वो बनता है, तो आपने जो 2 लाख रुपए दिए उससे मान लो 10% रिटर्न आ रहा है एनुअली, लेट अस अज्यूम फॉर सिंप्लीफिकेशन, तो 2 लाख का 10% कितना हो गया भाई बताना जरा स्टूडेंट्स? 20,000 20,000 हो गया। अब कायदे से वो 20,000 रुपये आपको मिलना चाहिए, है ना? वो 20,000 रुपये क्या मिलना चाहिए? जिस जिसने 2 लाख रुपए लगाए उसे मिलना चाहिए, पर उसमें से वो भी लेगा कौन? जो आपका फ्रेंड होगा, वो जिसने कहा कि मैं बिजनेस मैनेज कर लूंगा। अब मान लो उसका पैसा नहीं लगा, उसको जो मिल रहा है चाहे 2,000 मिले चाहे 10,000 मिले, उसके लिए तो सारा प्लस में होगा। प्लीज पार्टिसिपेट, यस और नो? यस सर। ठीक है ना, तो उस केस में क्या होगा कि वो जो आपका फ्रेंड बिजनेस को सिर्फ संभाल रहा है और आपको एक तरीके से स्लीपिंग पार्टनर की तरह जिसने ले लिया है, तो वो जो आपका फ्रेंड है वो जरूरी नहीं है उतनी मेहनत से काम करे उस बिजनेस को चलाने की जितनी मेहनत की जरूरत है। हेलो स्टूडेंट्स, बी पार्टिसिपेटिव इन नेचर, यू नो, समझ में आ रहा है? तो भाई जरूरी नहीं है ना कि वो उतनी मेहनत से काम करे जितनी मेहनत उस बिजनेस को करने के लिए जरूरी है, चलाने के लिए जरूरी है। ठीक है ना, तो उसके बिहेवियर में कहीं ना कहीं मॉरल हजार्ड की प्रॉब्लम हो गई। अगर वो उतनी मेहनत नहीं करता है जितनी मेहनत जरूरी है उस बिजनेस को चलाने के लिए, तो वो कहीं ना कहीं उसका जो बिहेवियर है वो मॉरल हजार्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है कि वो मोरालिटी से काम नहीं कर रहा है वो फ्रेंड आपका। प्लीज पार्टिसिपेट, यस और नो? यस सर। ठीक है ना, यस सर। जहां कहीं भी आप इक्विटी इक्विटी उसमें कॉन्ट्रैक्ट में जाते हैं, जब कभी भी आप इक्विटी कॉन्ट्रैक्ट में जाते हैं जहां पर कि आप ओनरशिप लेते हैं, तो वहां मोरल हजार्ड की प्रॉब्लम आ जाती है। क्योंकि आप जैसे सपोज करो कोई नई कंपनी है, उसने आईपीओ निकाल दिया कि ये कंपनी है, इनिशियल पब्लिक ऑफर है, लोग पैसा लगाएं। अब लोगों ने तो पैसा दे दिया, पर हर एक ने थोड़ा थोड़ा पैसा दिया, तो अब लोग तो उस बिजनेस को मैनेज करेंगे नहीं, उस पैसे को इन्वेस्ट करेंगे नहीं। इन्वेस्ट कौन करेगा? वो कंपनी के जो डायरेक्टर्स होंगे, जो सीईओ जिसको अपॉइंट करेंगे, वो अपनी मर्जी चलाएंगे वहां पर। तो आप तो अपनी इन्वेस्टमेंट पर एक फेयर रिटर्न चाहते हो ना, यस और नो? आप लोग तो अपनी इन्वेस्टमेंट पर एक क्या चाहते हो? फेयर रिटर्न चाहते हो, फेयर रिटर्न। तो इसलिए क्या है, बट जिन लोगों के पास पैसा गया है इन्वेस्ट करने के लिए, वो जरूरी नहीं है उसको फेयरली हैंडल करे, वो जरूरी नहीं है उसको ठीक ढंग से ईमानदारी से हैंडल करे आगे। तो इस तरह का जो बिहेवियर आता है उसको बोलते हैं मॉरल हजार्ड, और यही जो एक तरीके का बिहेवियर है वो कहलाता है प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। क्या मेरी बात समझ में आ गई? यस सर। अब सवाल है इस प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम को कैसे हम दूर करें भाई? अब प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम को हम कैसे दूर करें कि जो इक्विटी मार्केट में जो ये शेयर्स डिबेंचर्स की मार्केट जो है, इसमें जो प्रॉब्लम परसिस्ट कर रही है। तो अब हमारा टॉपिक है टूल्स टू हेल्प सॉल्व द प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। अब प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम को हेल्प करने वाले टूल्स क्या हैं, कि कौन से ऐसे टूल्स हैं जो हम यूज करें तो प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम दूर हो सकती है? तो लगभग लगभग सेम उसी तरह के पॉइंट्स हैं वही जो हमने पहले डिस्कस किए थे, तो उनको एक बार जल्दी जल्दी हम कर लेते हैं। सबसे पहले आता है प्रोडक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन या मॉनिटरिंग बोल लीजिए, कि भाई हमें इंफॉर्मेशन मिलती रहे कि बिजनेस कैसा चल रहा है, बिजनेस के बारे में हमें ब्रीफ किया जाए बार बार। बट ये जो इन्फॉर्मेशन या मॉनिटरिंग का काम है, ये थोड़ा सा कॉस्टली अफेयर होता है। कॉस्टली अफेयर का मतलब है इसमें पैसा ज़्यादा लगता है, टाइम भी ज़्यादा लगता है, क्योंकि आप एक तरीके से एडवर्स सिलेक्शन से दूर होना चाह रहे हैं। और हर आदमी एक तरीके से किस तरह से मॉनिटर करेगा कि रोज़ रोज़ जाके, मान लो हमने तो एक बार शेयर्स खरीद लिए, अब रोज़ रोज़ उस कंपनी के दफ्तर में जाके हमें से तो चक्कर लगेंगे नहीं, क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो तो एज अ स्लीपिंग पार्टनर करते हैं इन्वेस्ट। प्लीज़ पार्टिसिपेट, यस और नो? हेलो, यस सर।
ठीक है, तो इसलिए एक तरीका ये भी है, पर ये एक कॉस्टली अफेयर है, ये एक कॉस्टली स्टेट ऑफ अफेयर है, स्टेट ऑफ वेरिफिकेशन कह लीजिए, वेरिफिकेशन कि जो उन्होंने किया है क्या वो उसी में पैसा लगा रहे हैं या क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा है, वही पॉइंट आता है, गवर्नमेंट रेगुलेशन। अब मैं थोड़ा जल्दी इसलिए बता रहा हूँ ये, क्योंकि ये सब चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं लास्ट क्लास में डिटेल में, तो थोड़ा सा इससे क्या होगा कि हमारा टाइम बच जाएगा और टॉपिक भी जल्दी हो जाएगा। रेगुलेशन टू इंक्रीज इंफॉर्मेशन, आप जानते हो कि गवर्नमेंट ऐसा रेगुलेशन बना दे कि भाई जो क्या कहते हैं कि एक तरीके से कोई भी कंपनी अगर पैसा फंड्स रेज करती है स्टॉक मार्केट से, तो आप लोगों को मालूम होगा वो प्रोस्पेक्टस इशू करती है, या उस कंपनी को प्रॉपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स मेंटेन करेंगे, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स वो ठीक ढंग से फॉलो कर रही है नहीं कर रही है। तो प्रोस्पेक्टस जो होता है, प्रोस्पेक्टस में उस कंपनी की सारी इंफॉर्मेशन होती है, यस और नो? हेलो, यस सर। ठीक है। तो ये एक तरीके से गवर्नमेंट रेगुलेशन की गवर्नमेंट रूल्स ऐसे बनाए जिससे कि वो कंपनी अपनी जो भी फैक्ट्स हैं, फाइनेंशियल फैक्ट्स हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के फैक्ट्स हैं, फाइनेंशियल सिचुएशन के फैक्ट्स हैं, उनको डिस्क्लोज करे। एक ये तरीका है इस तरह की प्रॉब्लम को दूर करने का। दूसरा तरीका ये हुई है फाइनेंशियल इंटरमीडिएशन। मीडिएशन, फाइनेंशियल इंटरमीडिएशन में क्या है, वेंचर कैपिटल फर्म्स हो सकती हैं, वेंचर कैपिटल फर्म्स हो सकती हैं, कोई वेंचर कैपिटल फर्म हो, कोई फर्म हो जो सबसे पैसा इकट्ठा करे। वेंचर कैपिटल का मतलब है लोगों ने पैसा इकट्ठा किया और उन्होंने एक फर्म बना ली, अब उस फर्म को वो हेल्प कर रहे हैं दूसरे तरह का कोई बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, यानी कि कुछ दोस्तों ने पैसा इकट्ठा किया और वो गया, तो अब जो भी कोई डिसीजन लेंगे वो सारे दोस्त मिलकर ही उस बारे में डिसीजन लेंगे। इज दैट ओके? हेलो, यस सर। ठीक है। तो अब ये प्रॉब्लम है, इस तरह के हम ये कर सकते हैं। अब आता है एक तरीके का डेट कॉन्ट्रैक्ट्स। अब डेट ये तो ऊपर थे इक्विटी कॉन्ट्रैक्ट्स, अब ऐसे ही डेट कॉन्ट्रैक्ट्स हो सकते हैं। डेट कॉन्ट्रैक्ट में क्या है कि भाई डेट कॉन्ट्रैक्ट में ये है कि मान लीजिए आपने उधार दे दिए किसी को पैसे, अब उधार तो दे दिए पर आपने उधार दिए एक्स काम के लिए। अब हम देख लेते हैं डेट कॉन्ट्रैक्ट्स में कैसे आता है। क्या ये ऊपर वाला पॉइंट समझ में आ गया, ये टॉपिक? हेलो, इनमें से तो यस सर। किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है यस आप सर। लोगों में से, ठीक है ना? अब क्योंकि ये इक्विटी शेयर्स है तो यहाँ कोलेटरल वाला पॉइंट हमने नहीं लिखा है, क्योंकि शेयर्स में कुछ चीज कोलेटरल नहीं होती है, वो तो आपने हिस्सेदारी की है, ठीक है। अब हम देखते हैं मॉरल हजार्ड। मॉरल हजार्ड में वो आ जाएगा, अब आ जाएगी बात जो है, अब बात आ जाएगी कि हाउ मॉरल हजार्ड हजार्ड इन्फ्लुएंसेस फाइनेंशियल स्ट्रक्चर इन डेट मार्केट। अब डेट मार्केट में क्या है, अब जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, अब कोई भी कंपनी जब कोई बॉन्ड निकालती है, बोरो करती है, तो वो उस बोरोइंग्स का पर्पस पहले डिस्क्लोज करती है कि हम किस लिए बोरो कर रहे हैं, वो बॉन्ड कैसा है। जैसे कुछ साल पहले गवर्नमेंट ने बॉन्ड्स निकाले थे, इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड, कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए बॉन्ड निकाले, तो लोगों ने वो बॉन्ड खरीदे, तो उसका मतलब ये हो गया कि उस पैसे को जो उस बॉन्ड से उधार लिया गया है, बॉन्ड मतलब उधार देना एक तरीके का है, वो हम ऊपर देख चुके हैं डेट कॉन्ट्रैक्ट को एग्जाम्पल के तौर पर। तो जो उधार लेना, तो उस उधार लेने के लिए क्या किया जा सकता है कि उसमें लिखा होता है रीजन किस लिए डेट ले रहे हैं। सपोज करो आपने तो बॉन्ड खरीदा, कंपनी ने बॉन्ड किया कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड बना रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड है कि हमें इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना है, उसका बॉन्ड है, उस पे हम पैसा लगाइए। तो जो इंडिविजुअल ए था उसने बॉन्ड खरीद लिया,
पर इंडिविजुअल ए ने तो बॉन्ड खरीदा किस लिए सोचकर कि चलो भाई इंफ्रास्ट्रक्चर में लगेगा तो इंफ्रास्ट्रक्चर की इन्वेस्टमेंट कभी वेस्ट नहीं होती है और उससे रिटर्न जो मिलने वाली है वो कहीं ना कहीं हमें ज्यादा रिटर्न थोड़ा टाइम बाद मिलेगी पर रिटर्न हमें मिलेगी जरूर, यानी कि ए को ऐसा आश्वासन दिया गया। अब पैसा इकट्ठा कर लिया इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पर, अब उसको वैसे को यूज नहीं किया इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, उसको यूज कर लिया किसी और चीज के लिए, पैसा लगा दिया गैम्बलिंग में, पैसा लगा दिया स्टॉक मार्केट में और वो डूब गया। तो ए ने तो जिस विश्वास से पैसा दिया था, ए ने तो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए दिया था, पर जो कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड, एक्स वाई जेड लिमिटेड कोई भी ये फर्म है, अगर ये इंफ्रास्ट्रक्चर को में ना लगाकर, यानी कि जो लेस रिस्की रिस्की इन्वेस्टमेंट है उसमें इन्वेस्ट ना करके पैसे को मोर रिस्क मोर रिस्कफुल इन्वेस्टमेंट में कर देती है, तो एक तरीके से ए के साथ तो धोखा हो गया ना ये। प्लीज पार्टिसिपेट, यस और नो? यस सर। तो इस केस में इस तरह का बिहेवियर कि लिया किसी किसी एक नाम पर पैसा और उसको यूज कर लिया किसी दूसरे चीज पर, उस पैसे को यूज कर लिया, तो वो एक तरीके से ज्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट की हो गई। तो ए का पैसा डूब सकता है, ये मॉरल हजार्ड हो गया डेट मार्केट में। क्या मेरी बात समझ में आ गई? कि उधार देते वक्त भी मॉरल हजार्ड हो सकता है कि इंडिविजुअल ने पैसा लिया, मान लीजिए लोग चंदे की पर्ची कटवाने आते हैं कि भाई हम रामलीला कर रहे हैं, ये पर्ची कटा लो 50 रुपए की 100 रुपए की, तो हम सब ने क्या किया 50-50 रुपए की 100-100 रुपए की पर्चियां अपनी कटवा ली, ठीक है, 50-50 100-100 रुपए की पर्ची कटा ली। अब पर्ची कटने के बाद अब हुआ क्या कि उन्होंने कहा तो था हम रामलीला करेंगे, अब रामलीला की नहीं, वो जाके यार दोस्त पैसा इकट्ठा हुआ पार्टी कराए या कहीं घूमने फिरने चले गए उस सारे पैसे से, तो वो एक तरीके का मोरल हजार्ड हो गया। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? हेलो? यस सर। ठीक है, तो इस तरह का मोरल हजार्ड मीन्स द मनी बोरोड फॉर द पर्पस बट दैट हैज बीन यूज्ड, दैट हैज नॉट बीन यूज्ड फॉर दैट पर्पस, दैट हैज बीन यूज्ड फॉर सम अदर पर्पस, इज अ बिहेवियर रिफ्लेक्टिंग द मोरल हजार्ड। कि आपको जिस काम के लिए पैसे दिए गए, आपने जिस काम के लिए पैसे लिए उससे कोई दूसरा काम आपने कर दिया, यस और नो? जैसे आप फिल्मों में टीवियों में देखते हैं कि पेरेंट्स कहते हैं भाई ये लो स्कूल की फीस, तुम्हें स्कूल की फीस जमा करानी है, और बच्चा स्कूल की फीस जमा नहीं करा रहा, वो जाके पार्टी कर लेता है दोस्तों के साथ, चाहे अनजाने में करता है, चाहे वो जानबूझ के करता है, चाहे बचपने में करता है, पर वो बिहेवियर कैसा कहलाता है? मोरल हजार्ड। और पेरेंट्स उस पर काफी गुस्सा करते हैं फिर कि भाई तुम्हें जिस चीज के लिए पैसे दिए गए थे तुमने वो काम क्यों नहीं किया, ये आर्गुमेंट आता है नहीं आता है? हेलो? यस सर। तो इस तरह के बिहेवियर को मॉरल हजार्ड बोलते हैं। तो ये डेट मार्केट में भी हो सकता है। अब डेट मार्केट में इस मॉरल हजार्ड प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? डेट मार्केट में मॉरल हजार्ड प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? लेट अस सी हम क्या कर सकते हैं। अब हम देखेंगे टूल्स टू हेल्प सॉल्व मॉरल हजार्ड इन डेट मार्केट। अब मैं ये ज्यादा डिटेल डिस्कशन इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि ये सारी बातें हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो सबसे पहला टूल यही है, क्या कोलेट्रल्स, कोलेट्रल रखवा लो। अगर उसने पैसा ज्यादा रिस्की में लगाया और कल को पैसा डूब गया तो आपको कोलेट्रल बेच के कर लेना, कोलेट्रल्स एंड नेटवर्क, ये किया जा सकता है, ठीक है। दूसरा है आप कैसे कर सकते हो कि मॉनिटरिंग एंड एनफोर्समेंट ऑफ रिस्ट्रिक्टिव कोवेनेंट्स, कोवेनेंट्स का मतलब बताया था ना मैंने क्या होता है, एग्रीमेंट। एक इंग्लिश फिल्म आई थी एलियंस कॉमनेंट, देखना कभी स्टार मूवीज वगैरह पर आती है, तो कॉमनेंट का मतलब एग्रीमेंट से ही होता है, ठीक है। तो उसने वहां पर भी एलियंस के साथ एग्रीमेंट किया होता है एक तरीके का, उस इंडिविजुअल ने जो वहां रह रहा होता है, उसमें विलेन होता है, वो विलेन ने एलियंस के साथ एग्रीमेंट किया होता है, तो इसलिए मूवी का नाम था एलियन कॉन्ट्रैक्ट।
ओह सॉरी कॉवेनेंट्स, एनीवेज तो अब वो कॉवेनेंट्स एग्रीमेंट, तो कॉवेनेंट्स किस किस तरह के हो सकते हैं मैं वो लिख देता हूँ और आपको समझा देता हूँ, हालांकि हम पहले समझ चुके हैं। टू डिस्करेज अनडिजायरेबल बिहेवियर, कि आप जब कॉन्ट्रैक्ट करो तो आप उसमें एक तरीके का वो क्लॉज डाल सकते हो या एग्रीमेंट बना सकते हो कि भाई कल को अगर तुमने इसके अलावा कहीं और यूज़ किया तो तुम्हारी ये प्रॉपर्टी जब्त हो जाएगी, तुम्हें ये करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा, इस तरह के कंडीशंस हम डाल दें जिससे कि डिस्करेजमेंट मिले अनडिजायरेबल बिहेवियर के लिए, क्योंकि हम तो अनडिजायरेबल बिहेवियर को ही तो कम करना चाह रहे हैं, यस और नो। और इस तरह के क्लॉजेस डाल देना, एग्रीमेंट कर लेना टू एनकरेज डिजायरेबल बिहेवियर, कि जो डिजायरेबल बिहेवियर है उसको एक तरीके का एनकरेज करना, यानी कि ऐसी टर्म्स कंडीशंस डाल देना जो कि उनको रिस्ट्रिक्ट करे गलत बिहेव करने से और एनकरेज करे सही बिहेव करने से। जैसे कि मान लीजिए उनको कह दिया कि आपको मिनिमम पैसा इतना यहाँ मेंटेन करना पड़ेगा, इतना मिनिमम पैसा आपको फिक्स्ड एसेट्स में लगाना पड़ेगा, तो वो फिर उसको उसमें लगाएंगे, तो एक तरीके से क्या होगा कि वो टर्म्स कंडीशन बनी हुई, या उनको इंस्टॉलमेंट्स में रिलीज करना फंड्स कि भाई तुम थोड़ा थोड़ा पैसा देंगे, तुम्हें पहले ये काम करके लाओ, ये हो जाएगा फिर दूसरा, ठीक है। दूसरा है टू कीप वैल्यूएबल कोलेटरल्स, वैसे हम पहले भी लिख चुके हैं, कि वैल्यूएबल चीजों को एज अ कोलेटरल रखिए अपने पास। टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन, या आप ऐसे उसमें कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए कि उनको आपको जो भी काम वो करेंगे उसकी इंफॉर्मेशन आपको देनी पड़ेगी साइड बाय साइड, ठीक है। और इसके अलावा एक और हम चुन सकते हैं ये कॉवेनेंट्स के अलावा, जैसे एक ये पॉइंट था, एक ये पॉइंट था, तो एक ये पॉइंट भी आ जाता है फाइनेंशियल इंटरमीडिएशन का। मीडिएशन जो कि हमने देखा कि हम डायरेक्टली उनको लैंड ना करें, डायरेक्टली उनसे ना लें, हम एक तरीके से म्यूचुअल फंड्स में लगा दें, तो म्यूचुअल फंड कंपनी अपने आप देखेगी कि किस कंपनी के बॉन्ड में लगाना है, किसके इक्विटी में लगाना है, कितने प्रोपोर्शन में लगाना है। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? हेलो यस सर। स्टूडेंट्स समझ में आ रहा है आप लोगों को? यस सर। तो ये तरीके हैं, ये तरीके हैं जिनसे हम एक तरीके से एडवर्स सिलेक्शन और मॉरल हजार्ड जैसी जो असिमेट्रिक इंफॉर्मेशन से जो प्रॉब्लम अराइज होती हैं उनको ओवरकम कर सकते हैं। जितना कराया उससे रिलेटेड कोई सवाल है, किसी ने कोई क्वेश्चन पूछना है तो पूछ सकता है, आई एम ओपन फॉर डिस्कशन। यस स्टूडेंट्स, डू एनीवन वांट्स टू आस्क एनीथिंग? यस? नो सर। सो फार व्हाटएवर वी हैव डिस्कस्ड, इज देयर एनीवन हु जस्ट वांट टू आस्क एनीथिंग, हु हैज सम डाउट्स और हु वांट्स टू क्लैरिफाई something? Yes students, कोई सवाल नहीं है? चलिए तो फिर आज इतना ही करते हैं, ठीक है? तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच। अब थैंक यू सर। हाँ ऑल राइट, थैंक यू।